हाँ जी बादशाह, हैप्पी न्यू ईयर। इस नए साल में मैं उम्मीद करता हूँ आप सभी घर पे आए खुशियाँ। एंड आप सभी को पता है कि भैया आज का जो वीडियो है वो डेडिकेटेड वीडियो होने वाला है RX 100 में, जिसमें हम RX 100 की राइड तो लेंगे ही, और उसके साथ साथ इसके एग्जॉस्ट की आवाज राइड करते हुए कैसे आती है, खड़े होता है जब ये कहीं पे तब कैसे आती है, वो सब कुछ सुनाएंगे, आपकी यादें ताजा करने वाले हैं। एंड उसके साथ साथ वीडियो स्टार्ट होने से पहले बस एक ही रिक्वेस्ट है यार, अगर आपने भी कभी RX 100 चलाया है या आपके पास कभी RX 100 था तो कमेंट बॉक्स में लिखिए कि हाँ भैया मेरे को था, मैंने उसकी टॉप स्पीड इतने तक ले गई है, मेरे पास ये मॉडल था, RX 100 मेरे पापा के पास था, कभी मैंने अपने फ्रेंड का चलाया, कुछ भी हो उसे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिएगा और हमारे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। और अगर RX 100 के असली फैन हो तो वीडियो को लाइक किए बिना मत जाना। जब भी मैं कोई भी RX 100 रिलेटेड वीडियो बनाता हूँ, चाहे वो मॉडिफिकेशन का मैंने बनाया हो उसकी, चाहे उसकी रिस्टोरेशन दिखाई हो या उसकी हिस्ट्री और पावर के बारे में बताया हो, मुझे बहुत ही मजा आता है। और अगर आप भी RX 100 के एक असली फैन है तो आपको भी बहुत ही ज्यादा मजा आता होगा। वन मोर थिंग, मैंने शुरू में भी बोला था, कमेंट सेक्शन में लिखना बहुत जरूरी है भाई कि आपने RX 100 चलाया कि नहीं चलाया, ताकि लोगों को पता चले कि कितने फैंस है RX 100 के। और वीडियो को लाइक जरूर करना है। और जो दूसरी चीज आपको बोलनी है, काफी लोग बोलेंगे यार आपने सिर्फ एग्जॉस्ट की आवाज सुनाई, आपने कोई डेडिकेटेड वीडियो नहीं बनाया। मैं बहुत सारे डेडिकेटेड वीडियोस बना चुका हूं। आपको जाना है यूट्यूब पे, सर्च करना है इंजीनियर सिंह RX 100 और एंटर करना है। वैसे ही जितने भी मैंने वीडियोस बनाए होंगे RX 100 पे वो सारे आपके सामने होंगे। बहुत सारे वीडियोस होंगे, मतलब 4-5 होंगे, और काफी सारे तो वायरल भी हुए हैं। एक में शायद से 5 लाख प्लस व्यूज है, उसे भी देखिएगा। रेड ब्लैक एक मॉडिफाइड KRP एग्जॉस्ट के साथ, थोड़ी थोड़ी उनकी लुक्स इस वीडियो में आप देख चुके हैं। बाकी डेडिकेटेड वीडियो भी आपको मिल जाएगा। एक बार फिर से बोलूंगा, इंजीनियर सिंह चैनल को इस नए साल में इतना प्यार देने के लिए थैंक यू वेरी मच। और ये नया साल आपके लिए कुछ नया धमाकेदार लेकर आने वाला हूं मैं। सो एक बार फिर से कह देता हूं यार, थैंक यू फॉर वॉचिंग।